हेलो एवरीवन, दिस इज डॉक्टर मानसी फ्रॉम भारत होम्योपैथी। आज हम बात करने वाले हैं म्यूकस के बारे में। कई बारी क्या होता है कि हमारी छाती में, हमारे लंग्स में, हमारे चेस्ट में इतना म्यूकस जमा हो जाता है कि हमें बार बार अपनी थ्रोट को क्लियर करना पड़ता है। हमें बार बार म्यूकस को थूकने जाना पड़ता है। इससे हमारा जो डेली रूटीन होता है वो बहुत डिस्टर्ब होता है। मान लीजिए आप मीटिंग में बैठे हैं और आपको म्यूकस बहुत ज़्यादा बन रहा है, तो आपको उसके लिए उठ के जाना पड़ेगा। और अच्छा भी नहीं लगता है कि आप एक सराउंडिंग्स में बैठे हैं 4 लोगों के संग और बार-बार आपको म्यूकस बन रहा है, तो वो थोड़ा-सा एम्बैरेसिंग भी हो जाता है। तो आज हम बात करेंगे कि अगर आपको ये समस्या आ रही है, तो आप कैसे इससे बच सकते हैं और कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि म्यूकस क्यों ज़्यादा बनता है। अगर आपको कोई रेस्पिरेटरी डिजीज़ है, अगर आपके लंग्स में इन्फ्लेमेशन है या फिर कोई भी ऐसी चीज़ है जो आप खा पी रहे हैं जिससे आपकी जो थ्रोट है वो इरिटेट हो रही है, आपकी थ्रोट में अगर कोई भी तरीके का एसिड रिफ्लक्स बैक कर रहा है आपके स्टमक से, तो जो आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन होती है वो इतना इरिटेट हो जाती है और वो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा म्यूकस बनाने लग जाती है। जनरली म्यूकस एक बहुत अच्छी चीज़ होती है हमारे लंग्स में, हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, क्योंकि म्यूकस एक फ़िल्टर पेपर की तरह काम करता है। अगर आप कहीं पे पॉल्यूटेंट वाली जगह पे जाते हैं, तो आपने देखा होगा कि आपको म्यूकस आने लगता है, आपको स्नीज़िंग होने लगती है। क्यों? क्योंकि जो म्यूकस प्रेज़ेंट होता है, वो फॉरेन पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेता है अपने अंदर, आपके लंग्स में जाने से रोकता है। इस तरीके से आपको जब स्नीज़िंग आती है, तो वो वहाँ से बाहर आ जाते हैं पार्टिकल्स, या फिर जो म्यूकस में ट्रैप्ड होते हैं, वो म्यूकस आपको थ्रोट से, आपके माउथ से बाहर आने लगता है, तो आप उसको स्पिट कर देते हैं। तो म्यूकस जो जनरली एक लिमिटेड अमाउंट में बनता है, वो बहुत फ़ायदेमंद होता है। लेकिन कई बारी जब आपको कोई इन्फेक्शन हो जाता है या फिर आपको कोई डिज़ीज़ हो गई है, तो आपका म्यूकस जो होता है वो बहुत ज़्यादा बनने लग जाता है। अब जब म्यूकस ज़्यादा बन रहा है, तो तब आपको क्या करना है? ऐसे कई प्रोडक्ट्स हैं डेली लाइफ के रूटीन के, बहुत कॉमन प्रोडक्ट्स जो कि आपके म्यूकस को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। एक सबसे कॉमन प्रोडक्ट होता है दही। दही फ़ायदेमंद होता है, दही के बहुत फ़ायदे होते हैं, लेकिन अगर आपको म्यूकस बहुत बन रहा है, तो दही इतना विस्कोसिटी उसकी बहुत ज़्यादा होती है, वो आपके म्यूकस को बढ़ा देता है। अगर आपको दही लेना है, अगर आपको रेस्पिरेटरी की कोई छोटी-मोटी डिज़ीज़ है, अगर आपको म्यूकस बन रहा है, उसके बाद भी आप चाहते हैं कि आपको दही खाना है, तो आप उस दही को रायते के फॉर्म में यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। और अगर आपको डायरेक्ट लेना है, तो आप उसमें काली मिर्च और थोड़ा-सा काला नमक डाल के लेंगे, तो वो आपको फ़ायदा करेगा। ऐसे ही एक फ्रूट होता है बनाना। बनाना भी कहा जाता है कि अगर आपको ज़ुकाम है, सर्दी है, तो बनाना को अवॉइड करिए। सही कहते हैं, क्योंकि बनाना आपके बॉडी में जाके एक हिस्टामिन प्रोड्यूस करता है और हिस्टामिन जो होता है वो ट्रिगर करता है हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन्स को कि वो म्यूकस बनाए। इसीलिए अगर आपको बनाना लेना है, तो बनाना में भी आप काली मिर्च और काला नमक डाल के लेंगे, तो वो आपको फ़ायदा करेगा। अब हम बात करते हैं कि हम ऐसा क्या करें जिससे कि जो हमारी थ्रोट में एक्सेस म्यूकस बना है वो क्लियर हो जाए। आखिरी में मैं आपको एक ऐसी ड्रिंक बताऊँगी जो कि आपके बहुत फ़ायदेमंद होगी और आपका जो म्यूकस है उससे 1 हफ्ते से 1.5 हफ्ते में बिल्कुल क्लियर हो सकता है। तो आखिरी तक वीडियो में बने रहें। पहले हम कुछ ऐसी चीज़ों की बात कर लेते हैं जो अगर आप अपनी डेली लाइफ में, डेली रूटीन में, डेली डाइट में इंक्लूड करते हैं, तो आपका जो एक्सेस म्यूकस स्टोर है आपकी थ्रोट में, वो मेल्ट आउट होके बाहर आ जाएगा। सबसे पहली चीज़ की बात करते हैं अनियन। अनियन बहुत फ़ायदेमंद होता है। अनियन में 2 प्रोडक्ट्स पाए जाते हैं, 2 कंपाउंड्स पाए जाते हैं, एलियम और क्वेरक्टिन। ये दोनों ही एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं और ये एक्सपेक्टोरेंट भी होते हैं। तो अगर आप रॉ अनियन खाते हैं, उसपे काला नमक और काली मिर्च डाल के और उसमें थोड़ा-सा लेमन जूस डाल के, तो ये आपके जो इन्फ्लेमेशन है उसको भी कम करेगी, जो आपका म्यूकस है उसको भी बाहर निकालने में बहुत मदद करती है। दूसरी चीज़ होती है हॉट वाटर। अगर आपको हल्का-सा भी सर्दी है, ज़ुकाम है या आपने कोई इन्फेक्शन कैच किया है और आपको म्यूकस बन रहा है, तो आप जितना ज़्यादा हॉट वाटर पिएँगे, उतनी ही जल्दी आपका जो म्यूकस है वो मेल्ट आउट होके बाहर आने लगेगा। आप जनरली पूरे दिन में एक थर्मस रखिए, उसमें गुनगुना से थोड़ा-सा ऊपर पानी रखिए और वो पानी अगर आप दिन भर पीते हैं, तो आपका जो म्यूकस है वो बहुत जल्दी मेल्ट होके बाहर आने लग जाएगा। इसके अलावा तीसरी चीज़ होती है मुलेठी, लिकोरिस।
मुलैठी बहुत फायदेमंद होती है अस्थमा को ट्रीट करने में। पहले के टाइम से लोग कहते हैं कि खांसी हो रही है, मुलैठी खाओ, तो मुलैठी बहुत फायदा करती है। मुलैठी एक्सपेक्टोरेंट भी होती है। मुलैठी का अगर आप इस्तेमाल करते हैं, मुलैठी को अगर आप पानी में उबाल कर वो पानी सिप सिप करके पीते हैं, तो मुलैठी आपके जमे हुए बलगम को बाहर निकालने में बहुत मदद करती है। इसके अलावा हम बात करें तो स्टीम अगर आप दिन में 1 से 2 बार लेते हैं, तो स्टीम भी आपकी जो जमा हुआ म्यूकस है उसको मेल्ट आउट करके बाहर निकालने में बहुत मदद करती है, और साथ ही आपके जो लंग्स हैं वो भी रिलैक्स फील करेंगे। जो एयरवेज के मसल्स हैं उनको भी बहुत आराम मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें खाने में, तो बेसन, अगर आप आटे की जगह बेसन का इस्तेमाल करते हैं तो बेसन भी म्यूकस को बाहर निकालने में बहुत मदद करता है। बेसन में भी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती है, वो भी आपके लंग्स की सूजन को कम करेगा। तो ये जो भी चीज़ें मैंने बताई हैं, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं या इसको अप्लाई करते हैं, तो आपकी थ्रोट में जो जमा हुआ म्यूकस है वो बाहर निकलने में बहुत आसान हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि मैं एक ऐसी ड्रिंक बताऊंगी जो आप सुबह पिएंगे तो आपका म्यूकस बहुत जल्दी क्लियर हो जाएगा। तो वो है कि आपको पानी लेना है, आपको बे लीव्स डालनी है और आपको अदरक डालनी है। 1 लीटर पानी में या फिर आधा लीटर पानी में आप कर सकते हैं। आप डालिए, उसको अच्छे से पकाइए जब तक पानी कम ना हो जाए, पानी आधा ना रह जाए। उसको खूब अच्छे से बॉईल कर लीजिए। जब वो बॉईल हो जाए अच्छे से, तो आप उसमें 7 से 8 क्लोव्स डालिए, यानी कि लौंग डाल दीजिए। फिर उसको 2 से 3 मिनट आपको कुक करना है। जब वो अच्छे से कुक हो जाए, उसको ठंडा होने दीजिए और स्ट्रेन कर लीजिए, और उसको आप स्टोर कर सकते हैं 7 दिन तक रेफ्रिजरेटर में। रोज सुबह आपको क्या करना है, आपको 1 से 2 टीस्पून वो जो आपने लिक्विड तैयार किया है वो लेना है। उसमें ऊपर से आपको ल्यूकवार्म वाटर डालना है। उसके बाद आप वो 1 कप अगर रोज खाली पेट लेते हैं, आप टेस्ट के लिए उसमें शहद भी डाल सकते हैं, जिससे कि वो आपको कड़वा ना लगे, और शहद भी आपको खांसी में फायदा करेगा। तो अगर आप ये रोज खाली पेट लेते हैं, तो जितना भी आपकी थ्रोट में जमा हुआ म्यूकस है वो बाहर निकलना बहुत आसान हो जाएगा। ये धीरे धीरे आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन्स की इन्फ्लेमेशन को भी कम करेगा, और जो भी आपका म्यूकस जमा हुआ है वो मेल्ट होकर बाहर आने लगेगा। और साथ ही अगर आपको म्यूकस बहुत बन रहा है, ये तो हो गया कि आपकी चीज़ें, जो म्यूकस बना हुआ है वो कम हो जाएगा, वो बाहर आने लग जाएगा। लेकिन अगर आपको कोई इन्फेक्शन है या कोई डिजीज़ है, तो म्यूकस बनता भी रहेगा। सिर्फ इन चीज़ों से वो चीज़, डिजीज़ ठीक नहीं हो सकती है, तो उसके लिए आपको मेडिसिन्स की भी ज़रूरत पड़ती है। और मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूँगी कि आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लें। होम्योपैथिक किसी भी चीज़ को रूट से क्योर करती है, किसी भी डिजीज़ को वो सप्रेस नहीं करती है। उसके लिए आप भारत होम्योपैथी में भी संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू।